आज हम बात कर रहे हैं बेनाड्रिल सिरप के बारे में, जो खांसी और एलर्जी की बहुत पॉपुलर दवाई है। बेनाड्रिल में 3 मुख्य चीज़ें होती हैं। डाइफेनहाइड्रामिन जो एलर्जी, छींक और सूखी खांसी कम करता है, अमोनियम क्लोराइड जो बलगम को ढीला बनाता है, और सोडियम सिट्रेट जो गले की जलन और खांसी को शांत करता है। यह सिरप सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी और नाक बहने, गले की खराश और सर्दी जुकाम में राहत देता है। लेकिन ध्यान रखें, बेनाड्रिल नींद ला सकता है, इसलिए इसे लेने के बाद गाड़ी या मशीन ना चलाएं। शुगर के मरीज सावधानी से लें। बच्चों को हमेशा डॉक्टर की सलाह से ही देना चाहिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।